डॉक्टर प्रीति डेंटल पल्स क्लिनिक से मैं आज आपको बताने जा रही हूँ दांतों के कटने के 3 मेन कारण। फर्स्ट, इनकरेक्ट टूथब्रशिंग। जिन लोगों को टूथब्रशिंग की टेक्निक नहीं पता उनके दांत बहुत जल्दी घिसने और कटने लगते हैं। सेकेंड थिंग, हार्ड टूथब्रश लाइक हम लोग सॉफ्ट ब्रशेस नहीं यूज़ करते जिसकी वजह से हमारे दांत कटने लगते हैं। इसका मेन उपाय आपको क्या कर सकते हैं कि इससे कंपोजिट फिलिंग करा लें जिसकी वजह से आपके दांत कटने रुक जाए। थर्ड थिंग, गुटखा, पान एंड टोबैको चेविंग। जो लोग भी नशीली पदार्थ यूज करते हैं उनके दांत बहुत जल्दी कटने लगते हैं और वीक हो जाते हैं। उसके लिए आप मेनली RCT एंड कैपिंग करा लें जिसकी वजह से आपके दांत बच जाए।